वेल गाइस, जब भी हम कार को ड्राइव करते हैं तो सबसे ज्यादा दिक्कत ये आती है कि हमें बाहर की अनवांटेड नॉइज सुनाई देती है। सो इसके लिए कुछ लोग डैम्पिंग कराते हैं कार में और कुछ लोग ऐसे ही चलाते हैं और इरिटेट होते रहते हैं। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन ये है भाई, मैं तो सबसे बढ़िया काम करता हूँ, कुछ इस तरीके से म्यूजिक को ऑन कर देता हूँ और आराम से सॉन्ग की फील लेते हुए कार को ड्राइव करता हूँ। इससे मुझे बाहर की अनवांटेड नॉइज भी सुनाई नहीं देती और डैम्पिंग की जरूरत अभी तक मुझे कार में नहीं लगी है। बाकी अगर आगे लगती है तो मैं इसी चैनल पर अपडेट डाल दूंगा कि मैंने कार की डैम्पिंग करा ली है। सो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के चैनल को सब्सक्राइब करें।